आज मैं आपको बताऊंगी कि छोटे बच्चों में सर्दी और खांसी का घरेलू इलाज कैसे करें। उसके लिए सरसों का तेल और लहसुन बहुत ही ज़्यादा बेस्ट ऑप्शन है बच्चों में सर्दी और कफ़ को दूर करने के लिए। थोड़ा सा तेल लें, उसको अच्छे से गर्म होने दें, फिर 2 या 3 कलियां लहसुन की लें, उसको छुड़ाकर उसको कूट लें बारीक करके। फिर गरम तेल में इन कूटे हुए लहसुन को डाल के थोड़ा उसको और गरम होने दें, जैसे कि हम कोई चीज़ फ्राई करते हैं वैसा। फिर बिना छाने इसी तेल और लहसुन से बच्चों के पैरों में, छाती में, सर पे, ऊपर के पार्ट पे और पीठ पे अच्छे से मसाज करें लहसुन के साथ। ये बहुत ही ज़्यादा उपयोगी उपाय है बच्चों में सर्दी और कफ़ को दूर करने के लिए। ठंडी के मौसम में ये तेल बेस्ट ऑप्शंस होता है उनमें सर्दी को भगाने के लिए। मैं अपने बच्चों के लिए यही तेल पूरी सर्दी यूज़ करती हूँ। आप भी ये ऑप्शन ट्राई करके देखें। सरसों का तेल गरम होता है और लहसुन भी गरम होता है, इसलिए ये दोनों का कॉम्बिनेशन बेस्ट होता है बच्चों में मसाज के लिए, वो भी ठंडी के मौसम में। और जब उनको सर्दी हो जाए तब ये पैरों के तलवों में भी उसको अच्छे से रगड़ के लगाएं, उससे सर्दी दूर हो जाता है।